फ्रेंड्स, www.tanman.org पर हम आपके लिए हेल्थ, फिटनेस, लाइफस्टाइल और फैशन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। सर्दियों में खुद को बीमारियों से दूर रखना भी एक बहुत बड़ी चुनौती है, जहां चारों ओर सर्दी, खांसी, बुखार और एलर्जी से लगभग हर कोई प्रभावित रहता है। वहां खुद को उन बीमारियों से बचाए रखना आसान नहीं है, लेकिन इन बहुत ही आसान घरेलू नुस्खों की मदद से आप अपने आप को आसानी से इन बीमारियों से दूर रख के स्वस्थ होकर सर्दियों का मजा ले सकते हैं। लेकिन जब तक हम आपको इसके बारे में बताएं, तब तक आप यह चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे सभी अपडेट्स आपको मिलते रहें। सबसे पहले तो इस बात का खास ख्याल रखें कि सर्दियों में अधिकतर हर कोई कॉमन एलर्जी से प्रभावित होता है। ये एलर्जी अधिकतर गले से शुरू होती है। इसके लिए आप ध्यान रखिए कि आप ठंडी, खट्टी और एसिडिक चीजों को खाने से दूर रहें। प्रतिदिन एक छोटा टुकड़ा अदरक का दवाई के तौर पर खाएं ही खाएं। अपने दिन की शुरुआत गर्म पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाकर पीने से करें। हल्दी में एंटीसेप्टिक के गुण होते हैं, जिसके लगातार प्रयोग करने से ही एलर्जी से दूरी बनी रहती है। जेब में या कपड़ों के अंदर एक छोटे कपड़े के टुकड़े में बंधा हुआ थोड़ा कपूर रखें। इसके प्रभाव से आपको संक्रमण से कोई खतरा नहीं रहेगा। अपने घर में शाम को या सुबह के समय गूगल और कपूर का धुआं करें। इसके लिए गाय या भैंस के गोबर से बंद कंडे का टुकड़ा लेकर उसको अच्छी तरह से आग पर सेक लें और फिर उसके ऊपर गूगल का और कपूर का चूरा डालें और पूरे घर में उस धुएं को फैलाएं। ऐसा करने से छोटे छोटे कीट, मकोड़े और बीमारी के कण नष्ट हो जाते हैं। बाहर निकलने से पहले हमेशा अपने पास एक अच्छा सैनिटाइजर रखें। कुछ भी खाने या पीने से पहले सैनिटाइजर अपने हाथों में अच्छे से जरूर लगाएं। इन कुछ छोटे छोटे और बहुत ही सरल उपायों से आपको पूरी तरह सर्दियों में होने वाली शारीरिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप किसी खास विषय पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं, ताकि हम आपके लिए आपकी पसंद और जरूरत का वीडियो लेकर आ सके। लेकिन तब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।